सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित, आपका स्वागत है टेक्निकल अंकित सिंह में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, आपके पास कोई भी एंड्रॉइड फ़ोन हो, आप उसमें आसानी से आईफोन वाला रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। मैं आपको लाइव लगा के भी दिखाऊंगा। तो चलिए बिना देर की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर ले चलते हैं, आपको वहाँ पर दिखाते हैं। सो इसे अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ गए हैं। अब हमको क्या करना है, अब जाएंगे अपने ओपन करेंगे यूट्यूब। तो चलिए मैं इसको यूट्यूब को ओपन करते हैं। यूट्यूब को ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो आपको सर्च वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस सर्च वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको क्या टाइप करना है, आपको टाइप करना है आईफोन रिंगटोन। आईफोन रिंगटोन जैसे आप टाइप कीजिएगा और उसके बाद से सर्च कीजिए आईफोन रिंगटोन टाइप करके सर्च करते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारा आईफोन रिंगटोन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे बहुत सारा आपको आईफोन रिंगटोन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं सिंपली ऊपर वाले जो आपको दिख रहा होगा इस पर क्लिक करूँगा। लेकिन मैं आपको पहले बता दूँ कि मैं 2-4 लिंक भी डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं आईफोन रिंगटोन का। तो चलिए मैं ऊपर वाले पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको डाउनलोड करेंगे ऑडियो में। तो ऑडियो में किस प्रकार डाउनलोड किया जाता है आपको पता होगा, लेकिन चलिए मैं यहाँ से आपको दिखा भी रहा हूँ। यहाँ पे शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जाएंगे हम अपने वीडियो वाले ऑप्शन पे, बिटमेट से डाउनलोड होता है जो। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद से मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार आप इसको ऑडियो में डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको 2 ऑप्शन मिल रहा है, म्यूजिक और वीडियो डाउनलोड करने का ऑप्शन। तो हम यहाँ पे फिलहाल हम लोग को करना है म्यूजिक में डाउनलोड, या जो आईफोन का रिंगटोन है। तो इस पर हमको आप जिसमें भी चाहें उसमें डाउनलोड कर सकते हैं, 128 के या 256 के। तो मैं फिलहाल 256 के पे क्लिक करके डाउनलोड करता हूँ। यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और ये मेरा डाउनलोड में लग गया है। तो चलिए अब ये डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद से गाइस क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। सो उसके बाद आपको पता होगा कि हमारा रिंगटोन चेंज करने के लिए या बदलने के लिए हम जाते हैं सिंपली अपने सेटिंग में। तो सेटिंग में चले जाएंगे। उसके बाद से जाने के बाद यहाँ पे हर एक फ़ोन का अलग अलग सिस्टम दिया रहता है। तो आप अपने सेटिंग में चले जाइए, जहाँ पे रिंगटोन चेंज किया जाता है वहाँ पे उस वाले ऑप्शन पर चले जाइए। तो मेरा यहाँ पे दिया है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इस वाले ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरे को दिख रहा है रिंगटोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे जितना भी मेरे फ़ोन में रिंगटोन है वहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पे मेरे को इसमें से कोई नहीं चाहिए, मेरे को आईफोन रिंगटोन जो मैंने डाउनलोड किया वो चाहिए मेरे को। तो यहाँ पे मैं ऊपर वाला ऑप्शन दिख रहा है सिलेक्ट फ्रॉम फाइल्स। तो इस पर हम क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद मैं ऊपर करता हूँ, स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पे मेरे को दिख जाएगा नीचे कहीं पे आईफोन रिंगटोन वाले ऑप्शन का। तो यहाँ पे मेरे को दिख रहा है आईफोन 11 न्यू रिंगटोन। तो इस पर मैं क्लिक कर दूँगा और सो गाइस ये आईफोन रिंगटोन वाले ऑप्शन जो हमारा आईफोन रिंगटोन है ये लग चुका है पूरी तरह। अब इस पर मैं आपको कॉल करके दिखाता हूँ अपने दूसरे फ़ोन से कि किस प्रकार फ़ोन आएगा तो आईफोन की रिंगटोन की तरह बजेगा। चलिए मैं इस पर कॉल इस अपने दूसरे फ़ोन से इस पर कॉल करता हूँ और देखता हूँ कि आईफोन टोन लगा है या नहीं लगा है। तो चलिए मैं इस पर कॉल करके आपको दिखाता हूँ कि इस पर रिंगटोन लगा है कि नहीं लगा है आईफोन वाला। तो मैं इस पर कॉल किया और यहाँ पर दिखाता हूँ मैं आपको लाइव। सो देख सकते हैं आप किस प्रकार इसमें आसानी से आईफोन रिंगटोन लग चुका है। इस प्रकार अपने फ़ोन में आप आसानी से आईफोन रिंगटोन लगा सकते हैं, वो भी इजीली तरीके से। सो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट में पूछ सकते हैं। और गाइस चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मैं चैनल पर नई जानकारी देता रहता हूँ। सो लव यू ऑल, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।